अरे रे रे क्यों रो रहे हो, क्यों लड़ रहे हो रे बच्चे लोग, क्यों रो रहे हो? अरे रे रे क्या हुआ, ये क्या कर रहे हो तुम लोग, पागलपन है क्या कर रहे हो? ये खिलौना नहीं चाहिए? कौन वाला चाहिए तब? नया खिलौना चाहिए? तब तुम दोनों आओ, तुम दोनों पहले आओ, तुम दोनों आओ। देखो यहाँ पे बहुत सारे खिलौना है, देखो कितने खिलौना चाहिए, जितने चाहे उतने ले सकते हो, ठीक है ना? तो जा तुम लोग कुछ सामान लेके आओ। सारे क्या कर रहे हो, कौन कौन सा सामान भर रहे हो? चलो चलो ले लो जो भी लेना है ले लो। अरे बाप रे, बच्चा तो बहुत ज्यादा तेज है। ओ भाई सारा सामान भर ले रहा है। अरे उतना ले रहे हो, पैसा कौन देगा इसका? अरे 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 बाप रे, इतना सारा। ये क्या कछुआ भी ले लिया और सारे जानवर ले रहे हो, और ये क्या टाइगर को भी ले लिया? अरे भाई रुको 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 रुको, हो गया तुम्हारा। अरे पैसा भी देना पड़ेगा। बस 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 चलो चलो यहाँ से चलो तुम। और कुछ लेना, क्या लेना है? अरे ये तो डोरेमोन और हाथी को भी ले लिया। अरे हो गया तुम्हारा थैला भर गया। अब छोड़ो, ओ रेबिट को भी लेना है। अरे रे रे चलो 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 चलो, हो गया चलो चलो। अब चलो तुम साइड में बैठो, आराम से बैठो आराम से। अब तुम्हारा बारी, अब तुमको जो लेना है सारा कुछ सामान ले लो। और ये क्या लिए, और ये क्या रोबोट कार भी ले लिया, और ये क्या लाइट डीजे कार भी ले लिया। ओ भाई साहब ये कितना सामान ले रहे हो, रेसिंग कार। ओ भाई बहुत सारा सामान ले लिए हो। चलो हो गया और भी लेना कुछ? अरे उतना ज़्यादा मत भरो, इसका पैसा कौन देगा? चलो हो गया, तुम्हारा भी हो गया, बैठो आराम से। तो तुम लोग बहुत सारा सामान ले लियो भाई साहब। अरे तुम लोग क्या कर रहे हो, क्या हुआ तुम लोग को? क्यों चाहिए तुम लोग को खिलौना? ओ ये लोग भी लिया, तो जाओ तुम लोग को भी दिलाते हैं नया वाला खिलौना। आओ जल्दी। अरे कहाँ चले गए रे? ओ बोरा लेने। और तुम किस में लोगे? ओ तुम भी बोरा लेने जा रहे हो? चलो। ओ तुमको लेने दो। चलो उठाओ जो लेना है लो। अरे यार ये तो बस। और क्या ये क्या नहीं ले रहे हो? ओ ट्रक भी ले लिया, बड़ा वाला ट्रक। वाह बच्चा बहुत ज्यादा तेज है। अरे ये तो बच्चा तो खाली ट्रक ही भर रहा है। अरे तुम्हारा थैला भर जाएगा रे, इसका बहुत महंगा पड़ेगा। कौन देगा इसका पैसा? आप दे दे। हम देंगे पैसा? हाँ। ओ चलो दे देंगे। और कुछ चाहिए? नहीं। हो गया? हाँ। हो गया। हाँ। चलो तो अब बैठो, अब तुम्हारा दोस्त को देखते हैं। तुमको क्या चाहिए? उठाओ। ओ बा टैंकर ले लिया। ओ भाई ये क्या बैडमिंटन ले लिया। ओ टेम्पू भी ले लिया। अरे ये क्या, ये तो ट्रक भी ले लिया। ओ क्या गिटार। ओ और कुछ चाहिए? और कुछ ले लो, बहुत सारा सामान है। चलो और क्या चाहिए? उठाओ जो भी चाहिए, देखो बहुत सामान है। चलो आज तुम लोग मुझे कंगाल करके ही छोड़ोगे, रोड पे ला दोगे मुझे। ले लो और क्या चाहिए? ले लो जेसीबी। ओ भाई साहब चलो। और क्या टाइगर भी ले? ओ ये क्या ट्रक बस भी ले लिया? तुम्हारा थैला भर गया है। चलो हो गया, बहुत सामान हो गया। तो दुकानदार भाई साहब आपका जो कितना पूरी बिल हुआ, पूरा अच्छा से जोड़ के बता दिए, डिस्काउंट देकर कितना देना होगा आपको? आपका 1 लाख हो रहा है, आप 50,000 दीजिए। अच्छा 50,000 देना है? हाँ ठीक है, साथ में इसको भी हम लेके जा रहे हैं। 50,000 देना है ना आपको? 50,000 दीजिए। इसका दाम छोड़ दीजिए, 50,000 पेमेंट कर रहे हैं आपको।